Good afternoon, students. Today topic is hazardous waste collection, transport and storage. So the main source of the hazardous waste are the industries unit, and law requires that industries dispose of their hazardous waste only after proper treatment. But this practice is almost hidden, and these waste are openly dumped on landfill, and after that it seeps to the ground by means of groundwater. It affects the human health. So coming up to the topic, that is collection, transport and storage. Normally the picture or symbol what you can see is a symbol of hazardous waste. This is used for labeling the particular packaging system where these labels have been input. Next, coming up to the topic, that is collection, transport and storage. First topic under is how we can store or we can collect this hazardous waste. So first is that sufficient care should be taken to prevent the spillage and proliferation of hazardous waste during its collection, transport and storage. Next is a logbook should be maintained for this. Next is proper labeling should be done on the container and transport vehicles. Accident normally cause spillage, and if any accident actually occurs, agar koi accident ho jata hai, to it should be recorded. Uska record rakhna padta hai, and the competent authority ko intimate kiya jana chahiye jaldi se jaldi, so that remediation measures can be taken up. So if any accident caused any type of spillage, the competent authority must be intimated. उनको intimate किया जाता है ताकि एक particular measures हम ठीक time पे दे सकें. Next is collection. In this picture you can find out कि समोरचे बॉटल्स में बघू शकता. दीज आर दी बॉटल्स और कॅन्स विच आर कोरोडेड और दे हॅव दी कॅरेक्टरिस्टिक ऑफ कोरोसिविटी. हियर यू कॅन फाइंड आउट सर्टन बॉटल्स ऑफ इंजिन ऑइल्स विच आर स्टोर्ड सेपरेटली. म्हणजे ॲट द सोर्स दे आर सेपरेटेड और सेग्रिगेटेड. नेक्स्ट इज डिस्पोजल. नॉर्मली disposal are of four types. A hazardous waste already more quantity mein jama ho gaye hain, ab hame kya karna hai, ya to ise treat karna hai ya fir usko dispose karna hai. To agar dispose kiya jaye tab engineering landfill ek process hai, sea dumping next process hai, teesra hai underground disposal and fourth one is a sea dumping. So these are the four ways by which we can dispose this hazardous waste in the environment. Normally sea dumping is generally avoided because of possible adverse effect of marine life, fishing and navigation. Sea dumping ko avoid kiya jata hai, and in India mein normally underground disposal and ya fir landfill ke through hi hum ye practice karte hain. And encapsulation also. Next is storage. So storage करते समय hazardous waste का storage करते समय कुछ चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है. पहली है location of site. कहाँ पर ये storage centers located हैं. Site layout. So site कैसा होना चाहिए.
डिज़ाइन ऑफ बिल्डिंग, बिल्डिंग का डिज़ाइन कैसा होना चाहिए, और वेयर हाउस मैनेजमेंट, जहाँ पे स्टोरेज होगा, ये सब हैज़ार्डियस वेस्ट का, उनका मैनेजमेंट कैसे किया जाता है। तो दीज आर दी फोर पॉइंट्स विच हैज टू बी टेकन इन माइंड बिफोर स्टोरेज ऑफ पर्टिकुलर हैज़ार्डियस वेस्ट। सो इन दिस पिक्चर यू कैन फाइंड आउट द स्टोरेज ऑफ द हैज़ार्डियस वेस्ट। इन दिस पिक्चर यू कैन फाइंड आउट कि नॉट ओनली दैट कि डिफरेंट लेबल्स आर यूज्ड हियर, यू कैन फाइंड आउट फ्लेमेबल सॉलिड लेबल्स, यू कैन सी येलो कलर से ड्रम्स एज वेल एज ब्लू ड्रम्स विद द डिफरेंट लेबल इन इट। सो नॉट ओनली दे आर स्टोर्ड, एट द सेम टाइम दे आर लेबल इन ऑर्डर टू नो दैट कि वॉट थिंग्स, ऑल थिंग्स आर स्टोर्ड इन साइड द ड्रम, सो दैट इट कैन नॉट बी ओपेंड एंड वी कैन सी इट बाय मीन्स ऑफ लेबल। So this, in this way, the storage is done. At the same time, a good record has been maintained. मतलब storage किया गया है तो कब किया गया है, seal किया गया है तो कब किया गया है, एक good record keeping is done. So location, coming up to the next topic, that is location of site. Storage के अंदर में चार टॉपिक आते हैं, दैट इज फर्स्ट इज द फर्स्ट टॉपिक इज द लोकेशन ऑफ साइट, सो द लोकेशन ऑफ द साइट इट शुड ऑलवेज बी अवे फ्रॉम डेंसली पॉपुलेटेड एरिया। मतलब ये जो स्टोरेज का साइट होगा ये हमेशा एक डेंसली पॉपुलेटेड एरिया के दूर ही होगा, मतलब उस एरिया में नहीं होगा, उससे बहुत दूर होगा, सो दैट इट वुड नॉट एफेक्ट द रेसिडेंशियल पीपल। नेक्स्ट इट शुड बी अवे फ्रॉम द ड्रिंकिंग वाटर रिसोर्सेज, सो दैट इट their landfill or disposal would not affect the human health. Next is, it should be away from the flood plains and low-lying areas. मुझे वहाँ पे पूर्व कभी आला सर तो कभी human health ला affect करूँ नहीं, मनुन it should be away from the flood plains. And next is, it should be away from the external source of hazards. And easy access to transport and emergency services. इस स्टोरेज साइट पर, लोकेशन ऑफ साइट पर ईजी एक्सेस ऑफ ट्रांसपोर्ट एंड एमरजेंसी सर्विस अवेलेबल होना चाहिए। सो दिस वॉज रिगार्डिंग द लोकेशन ऑफ साइट। अर्लियर वी हैव डेल विथ ट्रांसपोर्टेशन, अच्छा ट्रांसपोर्ट करते समय कौन कौन से पॉइंट्स को कंसीडर करना चाहिए, नेक्स्ट इज साइट लेआउट। तो साइट लेआउट के लिए हमें कुछ सेफ्टी रिक्वायरमेंट ऑफ साइट लेआउट इज टू बी रिक्वायर्ड, उसमें पहला होना चाहिए देयर शुड बी अ क्लियर एक्सेस फॉर टू साइट्स, अच्छा दोनों साइड से क्लियर एक्सेस होना चाहिए, मतलब सफिशियंट स्पेस अगर प्रोवाइड किया जाए तो सेफ मूवमेंट ऑफ द ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स एंड मूवमेंट ऑफ द फायर फाइटिंग व्हीकल्स विल टेक प्लेस एंड देयर शुड बी अ क्लियर एक्सेस फॉर टू साइड्स। मतलब एक सफिशियंट स्पेस होना चाहिए और अगर सफिशियंट स्पेस होगा तो सेफ मूवमेंट ऑफ ट्रांसपोर्ट होगा, और ट्रांसपोर्ट का मूवमेंट हुआ तो क्लियर एक्सेस दोनों साइड्स, मतलब एक एंट्रिंग गेट भी होना चाहिए और एक एग्जिट गेट भी होना चाहिए। नेक्स्ट इज फेंसिंग एंड बाउंड्रीज, मतलब बिल्डिंग को प्रोटेक्शन देना चाहिए बाय मीन्स ऑफ फेंसिंग एंड बाउंड्रीज, सो दैट कि इट विल प्रिवेंट द बल्गरी एंड एनी टाइप ऑफ डैमेजेस। नेक्स्ट इज एक्सेस गेट, सिक्योरिटी रिक्वायरमेंट के लिए इमरजेंसी को कंसिडर करने के बाद
बेटर इवैक्यूएशन के लिए एक अच्छा मतलब बोल सकते हैं हम स्पेशियस गेट होना चाहिए। नेक्स्ट इज गुड ड्रेनेज, ताकि वाटर लॉजिंग हो ना, इसलिए गुड ड्रेनेज प्रैक्टिस होना चाहिए। ये तीन चीज़ है जो कि हमें साइट लेआउट करने समय ये चार चीज़ों को माइंड में रखना चाहिए, उसके बाद ही स्टोरेज करना चाहिए। डिज़ाइन ऑफ बिल्डिंग, तो बिल्डिंग का जो फ्रेम होना चाहिए वो कॉन्क्रीट या स्टील का होना चाहिए। गुड लॉकिंग अरेंजमेंट होना चाहिए। फ्लोर इम्परमेबल टू लिक्विड, जो फ्लोरिंग किया गया है इट शुड बी इम्परमेबल टू लिक्विड। क्योंकि हैजर्डियस वेस्ट में कुछ ऐसे लिक्विड्स भी होते हैं, एसिडिक, बेसिक, स्ट्रॉन्ग एसिडिक, दे मे रिएक्ट विद द फ्लोर। सो फ्लोर जो होना चाहिए वो इम्परमेबल होना चाहिए। गुड वेंटिलेशन सिस्टम होना चाहिए, और कभी भी दो गेट प्रिफर करेंगे, दैट इज एग्जिट डोर एंड दी एंट्रेंस डोर। रूफिंग मस्ट बी कैपेबल ऑफ कीपिंग आउट रेन वाटर, फ्यूम्स एंड हीट। रूफिंग अच्छा होना चाहिए जिसके कारण वाटर, फ्यूम्स या फिर हीट वो डायरेक्टली बाहर जा सकें। लाइटनिंग एरेस्टर होना चाहिए, चांगला अर्थिंग असायला पाहिजे। इलेक्ट्रिकली इंस्टॉल्ड शुड बी स्ट्रैटेजिकली प्लान, मतलब इलेक्ट्रिकली जी इंस्टॉलेशन होना चाहिए वो पहले प्लान करने के बाद ही इंस्टॉल करना चाहिए। सो दिस वॉज रिगार्डिंग द टुडेज लेक्चर। थैंक यू फॉर लिसनिंग। See you tomorrow.